हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। मैं नहीं बताऊंगा। आप लोग को तो पता है कि वीडियो में साउंड इफेक्ट यूज करने के बाद वीडियो काफी अट्रैक्टिव एंड एंगेजिंग बन जाता है। लेकिन बहुत सारे लोगों को नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट मिलता ही नहीं है, वो डाउनलोड ही नहीं कर पाते हैं और अपने वीडियो में यूज भी नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको 4 ऐसे तरीके बताएंगे जिससे आप नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं और अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। और इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट बातें बताएंगे जिसे कि आपको ध्यान में रख करके साउंड इफेक्ट को यूज करना है। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो काइन मास्टर से साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको काइन मास्टर को ओपन कर लेना है। उनके बाद एक प्रोजेक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं जहां पे कि मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना डाटा को ऑन करना है, तभी तो आप डाउनलोड कीजिएगा। उनके बाद आपको यहाँ पे एक बॉक्स दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको टच करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत सारा इमोजी यहाँ पे देखने को मिल जाता है जिसे आप डाउनलोड भी करके लगा भी सकते हैं अपने एडिटिंग में। तो यहाँ पे हम साउंड इफेक्ट के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत सारा म्यूजिक आपको नो कॉपीराइट मिल जाता है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम साउंड इफेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि साउंड इफेक्ट आपको काफी सारा यहाँ पे देखने को मिल जाता है जिसे आप डाउनलोड करके इजिली अपने वीडियो में लगा सकते हैं जो कि नो कॉपीराइट है। तो यहाँ पे आप देखते हैं हेलीकॉप्टर का है, बहुत सारा यहाँ पे साउंड इफेक्ट दिया हुआ है जिसे आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं और अपने वीडियो में लगा सकते हैं। और हाँ, यहाँ पे आपको बहुत सारे कैटेगरी का साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाता है, जैसे कॉमेडी, फनी हुआ, बहुत सारा। तो चलिए कुछ साउंड इफेक्ट को आप सुन लीजिए, उनके बाद वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। ये था कुछ साउंड इफेक्ट जिसे आप डाउनलोड करके इजीली आप अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। हाँ, अगर किसी को वीडियो नो कॉपीराइट वीडियो चाहिए तो वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, जो कि सबसे नीचे है। यहाँ से आप काफी सारे नो कॉपीराइट वीडियो को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए बताते हैं अभी जो आप साउंड इफेक्ट डाउनलोड किए उसे कहाँ से लेना है। तो यहाँ पे आपको एक ऑडियो का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको टच करना है और यहाँ पे इफेक्ट वाले पे आ जाना। तो यहाँ पे आप देखते हैं जो भी साउंड इफेक्ट अभी आप डाउनलोड किए थे वो सारा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको प्लस के आइकन पे टच करके इजीली आप अपने वीडियो में ऐड कर सकते हैं। तो ये था काइन मास्टर से जिसे आप साउंड इफेक्ट यहां से आप डाउनलोड कर सकते थे। तो चलिए अब बताते हैं कि बीएन ऐप में आप कहां से अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं और इजीली तरीके से लगा सकते हैं। बीएन ऐप में आपको साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको बीएन ऐप को ओपन करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको इसे ओपन कर लीजिएगा और ओपन जैसे ही कीजिएगा तो आपको इस सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको एक प्रोजेक्ट ले लेना है। यहाँ पे हम पहले से एक प्रोजेक्ट बना था जिसमें हम वीडियो एडिट किए थे, इसे पे आपको एक बता देते हैं। तो यहाँ पे आपको एक ऑडियो का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको प्लस वाले आइकन पे टच करना है। अब जैसे आप पे टच कीजिएगा तो यहाँ पे आपको इफेक्ट का एक ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी सारे यहाँ पे इफेक्ट दिया हुआ है जिसे आप इजीली यूज कर सकते हैं। अब इसे यूज करने के लिए आपको सिंपली यूज वाले सेक्शन पे यहाँ पे टच करना है। यहाँ पे आपको कोई भी डाउनलोड नहीं करना है, यहाँ पे डाउनलोड ही मिलता है, सिर्फ आप यूज पे टच कीजिएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक ये ऐड हो चुका है। तो इसी प्रकार से आपको साउंड इफेक्ट आपको इसी प्रकार से आप वीडियो में यूज कर सकते हैं। अगर इन दोनों ऐप में से भी कहीं पर आपको साउंड इफेक्ट अच्छा ना मिले तो आप सिंपली यूट्यूब पे जा सकते हैं और यहाँ पे आप इनकॉग्निटो मोड में चले जाएगा और इनकॉग्निटो मोड में जाने के बाद आप यहाँ पे सर्च कर लीजिएगा नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट। तो यहाँ पे आपको काफी सारे नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाता है जिसे आप सिंपली इजीली आप अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ से आप काफी सारे साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं और अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। मान लीजिए आपको यूट्यूब पे भी आपको साउंड इफेक्ट ना मिले तो आपको क्रोम बाबा पे चले आना और यहाँ पे सर्च करना है पिक्साबे। आप जैसे पिक्साबे सर्च कीजिएगा तो आपके सामने यहाँ पे पहला वेबसाइट आ जाएगा जिसपे आपको टच करना है। अब जैसे यहाँ पे टच कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे थोड़ा स्क्रॉल कीजिएगा तो आपको यहाँ पे एक साउंड इफेक्ट का ऑप्शन दिख जाएगा, यहाँ पे आपको टच करना है। अब जैसे यहाँ पे टच कीजिएगा तो आपके सामने यहाँ पे काफी सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाता है जिसपे आप एक एक करके सुन सकते हैं और इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे कुछ साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करके आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए आपको डाउनलोड वाले सेक्शन पे टच करना है और यहाँ पे आपको टच करना है। अब जैसे यहाँ पे टच कीजिएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं कि साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो चुका है। आप इसे सुन भी सकते हैं और यूज भी कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे भी साउंड इफेक्ट देखने को ना मिले तो आप टेलीग्राम पे जा सकते हैं और वहाँ पे टेक राज दीपक को सर्च करके टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे हम काफी सारा साउंड इफेक्ट डाल दिया करेंगे, वहां से आप इजिली डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर आपको किसी प्रकार का हेल्प चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में इंस्टा का लिंक दिया हुआ है, जाकर के सीधा पूछ सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं और एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।